शहरों में 2 बूंद पड़ते ही कोई पकोड़े बनाओगा, कोई पिज्जा ऑर्डर करेगा, कोई समोसे ले आओगा। अरे क्या हमने देख ले हरियाणा वाले ने सिर पर तसड़ा पाओगा, हाथ में जोड़ी पाओगी, काख में कागज खाओगा, पन्नी पावेगी। ए जाऊं हूँ गुस्से डक्का हूँ बेबे, बीत जाएंगे गुस्से को नहीं रह रहे। ए जोड़ी में लकड़ी ले आऊंगी बांध कर। ए बेबे डकाऊंगी, ए मेरी तो लकड़ी भी बाहर पड़ी है। ए मारी नहीं टेंशन खत्म होगी। जमा बोली बना कर रखा सिर पर गोबर तसड़ा, हाथ में जोड़ी लकड़ी। ए जमा परेशान हो जाए बेबे।